हे गाइस, टोक टोक टीवी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर अपन मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये होगा जो भी लेटेस्ट वीडियो में डालो सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो में मजा ले पाएंगे। तो गाइस, मैं आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग टॉय कलेक्शन और ये आप सभी का फेवरेट सुपर हीरो आयरन मैन टॉय कलेक्शन। डिलीट करते हैं इसकी वन बाय वन अनबॉक्सिंग भी करेंगे, टेस्टिंग। तो गाइस स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हल्क बस्टर से, जो कि है आयरन मैन का। तो गाइस ये है आयरन मैन हल्क बस्टर। कीमत की बात करें, इसकी जो कीमत है गाइस वो है 300 रुपीज। ये मैंने परचेज किया ऑफलाइन मार्केट से, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। इसे करेंगे हम ओपन यहाँ से और निकालेंगे अपने हल्क बस्टर। तो गाइस ये है हमारा हल्क बस्टर और काफी मस्त लग रहा है और लाइट म्यूजिक और 360 डिग्री ये रोटेट करेगा, डांसिंग भी करेगा। इसका ऑन ऑफ का स्विच पीछे दिया गया है। चलिए डालते हैं इसके अंदर बैटरी। तो गाइस डाल दिया मैंने इसके अंदर बैटरी। चलिए करते हैं इसकी अब टेस्टिंग। तो इसे करेंगे हम ऑन यहाँ से। अब बारी हमारे सुपर हीरो आयरन मैन की, जो कि है ये। बात करें इसकी जो कीमत है गाइस वो है 200 रुपीज। ये मैंने परचेज किया ऑफलाइन मार्केट से, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। जल्दी से करते हैं इसकी तो कैसे करेंगे हम ओपन यहाँ से और निकालेंगे अपने सुपर हीरो को। तो गाइज ये है हमारे आयरन मैन। तो इनके लेग्स मूव करेंगे गाइज, हैंड्स मूव करेंगे और ये हेड है, ये भी 360 डिग्री रोटेट होगा। और इसमें है लाइट एंड म्यूजिक। तो इस स्ट्रैप को हम निकाल देते हैं जिससे कि इनका म्यूजिक साउंड सुन सके हम। इसे दबाते हैं हम बटन को। आयरन मैन का ग्लव्स। कीमत की बात करें, इसकी जो कीमत है गाइस वो है 250 रुपीज। ये मैंने परचेज किया ऑफलाइन मार्केट से, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। तो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। से करेंगे हम ओपन यहाँ से। तो गाइस ये है हमारा इन्फिनिटी गॉन्टलेट, काफी मस्त लग रहा है। चलिए सबसे पहले स्ट्रैप को चलिए दबाते हैं अपने माइंड स्टोन को, जो कि है हमारा ये रहा। वाओ,
तो गाइज आई होप आपको वीडियो पसंद आया, प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू एंड बाय बाय।